हेलो फ्रेंड्स, वेलकम बैक टू माय चैनल निशी एवरग्रीन टॉपिक्स। फ्रेंड्स, इस वीडियो में आज हम बात करेंगे कि बच्चों की कैसी भी खांसी हो उसको जल्द से जल्द कैसे सही किया जाए। फ्रेंड्स, कितनी भी पुरानी खांसी हो या सूखी खांसी हो, बलगम वाली खांसी हो, उसे होम रेमेडी के द्वारा आप घर पर सही कर सकते हैं, बिल्कुल नेचुरली और घरेलू तरीके। अगर आप बच्चों से रिलेटेड अदर वीडियो देखना चाहते हैं तो आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स में नीचे लिंक पर जाकर वीडियो देख सकते हैं। और अगर आप इस चैनल पर नए आए हैं तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करिए। फ्रेंड्स, जैसे जैसे मौसम चेंज होता है बच्चों की सर्दी खांसी यानी कोल्ड और कफ बढ़ जाते हैं या उन्हें हो जाते हैं, तो आप बच्चों की केयर करने के लिए होम रेमेडी ज़रूर अपनाएं, क्योंकि आप बार बार डॉक्टरी दवाई या मेडिकल दवाई बच्चों को खिला रहे हैं अगर सर्दी खांसी के लिए, तो बच्चों की हेल्थ के लिए सही नहीं होता है। अगर पहले आप होम रेमेडी के द्वारा अपने बच्चों की सर्दी खांसी सही कर, तो देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पर हमने आधा गिलास पानी लिया है और हम इसे एक पैन में डाल देंगे। आधा गिलास पानी ही, मतलब जितना क्वांटिटी से आपको काढ़ा बनाना है उतना आप बना सकते हैं। मैं यहाँ आधा गिलास से बना रही हूँ और यहाँ आधा छोटा चम्मच आप अजवाइन डालेंगे। अगर गर्मियों में आप इस काढ़े को दे रहे हैं तो अजवाइन ना डालें या बिल्कुल कम डालें। तो ये देखिए, मैंने इसमें अजवाइन भी डाल दी है। अब नेक्स्ट हम इसमें डालने वाले हैं लौंग। लौंग आपको 2 से 3 लौंग लेनी है और ये फूल वाली लौंग लेनी है जिसके ऊपर ये फूल होता है। इसको आपको पीसकर इसमें डालना है। पीसकर डालने से ये थोड़ा अच्छे से मिक्स हो जाएगी। मेरी एक लौंग शायद साबुत रह गई है, तो इसमें अब हम डालेंगे सेंधा नमक। सेंधा नमक बहुत ही अच्छा होता है हमारे गले के लिए, क्योंकि इसमें आयोडीन होता है। इसमें सारे जो वो पदार्थ हैं तो वो सारे हमारे गले के लिए बहुत सही होते हैं। तो इसमें मैंने 1/4 चम्मच यानी स्वाद अनुसार नमक डाल दिया है। अब इसमें आप 1/4 चम्मच से भी कम हल्दी डालेंगे। ज़्यादा हमें हल्दी नहीं डालनी है वरना वो कड़वा हो जाएगा, तो आप उस तरीके से डालें कि वो कड़वा भी ना हो और उसमें हल्दी के गुण भी आ जाएं। हल्दी एक एंटीबायोटिक चीज़ है और अजवाइन जो होती है वो गर्म होती है। और जो हमारे रसोई के मसाले जैसे लौंग हो गई वो भी एक ये सभी चीज़ें एंटीबायोटिक होती हैं जो हमारी स्वास्थ्य के लिए बहुत अच्छी होती हैं। तो अभी इन सब चीज़ों को अच्छे से हम पका देंगे। 4 से 5 मिनट हमें इसे पकाना है। सबसे पहले हम इसे हाई फ्लेम पर उबाल आने देंगे, उसके बाद धीमी आंच पर 4 से 5 मिनट इसे अच्छे से पकने के लिए छोड़ देंगे। तो देखिए फ्रेंड्स, ये ज़रूरी नहीं है कि आप ये काढ़ा बच्चों को ही दे सकते हैं, आप इसे बड़े भी पी सकते हैं। हम बड़े छोटे जब हमें खांसी या कफ होता है तो हम अपने घर में इस काढ़े को सभी पी लेते हैं। तो अब मैं इस काढ़े को एक छलनी से छान लूँगी और जब भी आप अपने बच्चे को इस काढ़े को पिलाएं तो निवाया यानी गुनगुना ही पिलाएं। अगर ठंडा हो गया तो उसे गुनगुना करें तब बच्चे को दें, क्योंकि तब जब थोड़ा आप गुनगुना देंगे तभी बच्चे को ज़्यादा आराम लगेगा। जितना बच्चा चाहे उतना पी सकता है, आप ज़बरदस्ती ना करें कि आपको बच्चे को ये काढ़ा एक दिन के अंदर ही पिलाना है, क्योंकि आप जैसे हमने ये आधा गिलास काढ़ा बनाया, अगर बच्चा इसकी आधी क्वांटिटी को भी पी लेगा तो उसकी खांसी बिल्कुल सही हो जाएगी। और जब तक आपको ज़रूरत लगती है तब तक अपने बच्चे को दें, उसके बाद ना दें। अगर वीडियो अच्छी लगी है तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करें। थैंक्स फॉर वॉचिंग दिस वीडियो।